हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ अमीर अहमद, पावर्ड बाय एडवांस ऑटो इलेक्ट्रिकल। आज हम हमारे के ईसू टेस्टर वर्जन 3 प्रो 8 इंजेक्टर मशीन के ऊपर हम टेस्ट करेंगे अशोक लेलैंड, जिसके अंदर MD1 का ECM आता है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये थी, SCR के रिलेटेड बहुत सारे फॉल्ट बन रहे थे, तो अभी हमने उसको रिजोल्व किया हुआ है डेटा के थ्रू। ठीक है, तो अभी हम हमारे के ईसू टेस्टर के ऊपर हम फायर करेंगे। इसके अंदर एक बेनिफिट होता है, जब भी हम काम करते हैं तो दो चीज़ का हमें अंदाज़ा मिल जाता है। एक तो हमारा जितने भी सेंसर की सप्लाई वोल्टेज है वो सही एक्यूरेसी के हिसाब से बना रहा है या नहीं बना रहा है। जब हम मशीन के ऊपर ECU को इंसर्ट करते हैं तभी अपने को मालूम पड़ जाता है ECM के अंदर प्रॉब्लम है या नहीं है। इसके अंदर लगाना तो बात की बात है, आधा काम अपने को मशीन के ऊपर ऐसा ही अपने को मालूम पड़ जाता है। सबसे पहली बात तो जब हमारे पास ECM आया हुआ था उस टाइम पे जो SCR का रिले था वो आके तुरंत बंद हो रहा था। ठीक है, ये तो आप जानते ही हैं, जो SCR का रिलेटेड काम करते हैं उसके ऊपर हमने SCR का काम किया। और दूसरी बात, एक तो हमारा एक आइडेंटिफिकेशन हो गया, और दूसरी बात पंप के ऊपर सप्लाई, जब भी आपका पंप की सप्लाई इधर मशीन के ऊपर नहीं आ रही है तो आप समझ जाना ECM के अंदर फॉल्ट है। और तीसरी बात, जो हमारे सेंसर रेफरेंस जो है यहाँ पे भी आपका वोल्टेज शो नहीं करेगा, तब भी आप ECM को फॉल्टी मान सकते हैं। ठीक है, तो हमने अभी हमारे के ईसू टेस्टर के ऊपर हमने सारा कुछ ओके है। अब हम करेंगे गाड़ी को स्टार्ट। गाड़ी मेरा स्टार्ट है, 841 RPM पे हमने सेट किया हुआ है, देख सकते हैं। 3 इंजेक्टर काम कर रहे हैं, यानी ये 3 सिलेंडर के अंदर गाड़ी आती है। अशोक लेलैंड BS6 MD1 वाला ECM।